इंटरव्यू में एक सेंटेंस भी गेम चेंज कर देता है। इसीलिए इंग्लिश बोलते समय बहुत सोच समझ के बोलिए और प्रोफेशनल सेंटेंसेस का यूज करिए। अगर आपको बोलना हो कि आई नीड दिस जॉब, तो आप बोलिए आई एम एक्साइटेड अबाउट दिस अपॉर्चुनिटी। अगर आपको बोलना पड़ जाए कि आई हैव नो एक्सपीरियंस, तो आप बोलिए आई एम ईगर टू लर्न एंड ग्रो। आपको बोलना पड़ जाए कि आई लेफ्ट माई लास्ट जॉब, तो इसके जगह आप बोलिए आई वॉज लुकिंग फॉर बेटर अपॉर्चुनिटी। और आपको बोलना पड़ जाए दैट्स ऑल, इसके जगह आप बोलिए थैंक यू फॉर योर टाइम। ऐसे ही स्मार्ट इंग्लिश सीखते रहो, फॉलो कर लो इस पेज को।